दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और घरेलू नुस्खा जिससे आप अपने बच्चे को सर्दी, जुकाम और जकड़न से बचा सकते हैं। आज हम बताएंगे कि कैसे जायफल का इस्तेमाल करके आप सर्दियों में बच्चों को ठंड लगने से बचा सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक जायफल, उबला हुआ पानी और एक पत्थर या सिल जिसमें हम इसे घिस लेंगे। सबसे पहले हम अपना उबला हुआ पानी इसके ऊपर डाल लेंगे 1 चम्मच। उसके बाद हम इसे घिस लेंगे। बचे हुए जायफल को आप अगले दिन पेस्ट बना के इस्तेमाल करें। एक जायफल काफी दिन चलता है। इसे हम थोड़ा सा चम्मच में ले लेंगे, फिर इसे पानी में या दूध में मिलाकर आप अपने बच्चे को पिला सकते हैं। इसके बहुत सारे फायदे हैं। ये सर्दी जुकाम से आराम तो देता ही है, उसके साथ ये बच्चे की नींद भी अच्छी करता है। जायफल खाना पचाने में मदद तो करता ही है, साथ ही में बीमारी से लड़ने की क्षमता भी बढ़ाता है। ब्रेन और स्किन के लिए भी ये बहुत अच्छा है। इसको रोज आधा ml यानी कि 0.5 ml दिन में एक बार 6 महीने से ऊपर के बच्चे को दे सकते हैं। सबसे अच्छा टाइम इसे देने का है रात का, इससे बच्चे को अच्छी नींद आएगी। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। आप इस उपचार को इस्तेमाल कीजिए और कैसा रहा आपका अनुभव हमें जरूर बताइए। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स से शेयर कीजिए ताकि उनको भी हमारे इस वीडियो से मदद मिल सके।